تسكنه أرزقه طوعاً وتمتعه فيها طبيعي يا كاشف القرب عن وجه الحسين اكشف كربي وكروب المؤمنين بحق أخيك الحسين يا أبا الفضل العباس عليه السلام صلى ذکر دی قبولیت واسطے اچھی سلام بانیان دیا تمام دعاواں دی اپنی دعاواں دی منظوری والی اچھی سلام مالکاں دا ذکر جو سونا ذکر دے وارث سونے الحمدللہ ہر سال دی طرح بڑے کمال رنگ وچ بادشاہ دا ذکر جاری ہے بلکہ اختتامی وقت دے قریب پہنچ چکا ہے ہن جو جو وقت دی تقسیم بنتی پئی ہے امر کرو تو میں قرآن دے وارثاں دا تھوڑا جہا ذکر پڑھ لاں مالک سار نالائن پیر دی زندگی ہوئے بہت خوبصورت رپچ پیش کر گئے میرے بعد ملک دی بہت بڑی شخصیت میرا بیٹا وہ بھی تشریف فرما گداگری دا اپنا اپنا ہر کہندا انداز ہے اپنی اپنی خیرات ہے اپنی اپنی تاثیر ہے اتنے عظیم مجمع ایک سطر غلام باز جس تو میں سجدہ ذکر شروع کر رہا ہوں سولی کا انتظار تھا میثم کو اس قدر الفت پیر انتظار تے سولی یہ تو تھوڑی مختلف گل نا انتظار ہوندا کسی من پسند چیز تھا لیکن اگلی سطر شاید گل میں تھوڑی کھول لاما تے لطف ود ونجے بابا سولی کا انتظار قمر صاحب سولی کا انتظار تھا میسم کو اس قدر پودے کو پالتا رہا اولاد کی طرح سبحان شال بہارا قائم رامن شال سلسلے قائم رامن بڑے مناسب جی وقت ایک لمٹ ہے نومبر دسمبر کی عمل سے ظاہر ہے وقت ذرا محدود بن دے او دے اندر اختتامی دعائیا سرحد تک پہنچنا ہے ایک اس درد میسمی نوکر ہے کمباری نوکر ہے بوزر و سلیمان بھی نوکر ہیں اور میرا دل ہے کہ ایک اور نوکر ہے جاندہ میں قصیدہ چپڑا الحمدللہ بڑے اچھوتے اچھوتے موضوعات پڑھن والی شخصیت اور جنا کٹھے ہوں تو کوشش ہوندی ہے کوئی اچھوتا موضوع ایک دوسرے نوں بندہ شیئر کرے سناوے تو قبلہ میں میسم دا نام چاہے میں کمبر دا نام چاہے میں سلیمان بوزر دا نام چاہے تو جہاں تک اصل موضوع پڑھنا ہے وہ تو میں نہ ہی نہیں پہچاندا وہی بھی ایک کاز ہے وہ ایک بریکی ہے وہی ایک وجہ ہے کیونکہ اتنا فٹ کر کے اتنا سونا کر کے شہری زبان وچ او دا نام ثانیہ چامنا ہے جو میرا دل ہے کہ اس وقت تک ذرا کبیر والے دا سسپنس او ذرا قائم رہے تے نام میں اٹھائی قصیدے چاواں جڑا منبر تے بیٹھے پریشان بیٹھے شکر الحمدللہ مجمع نو ذہن چ ہوندا ہے ہر بندے دی کیفیت پتا ہوندا ہے کہ اساں کس نو کس رنگے سننا ہے اور کس کول کے توقعات نو کس انداز وچ پڑھنا ہے ممنون ہاں بابا تھوڑے پرانے نیاز مند ہیں مالک تھوڑا سلامت رکھے ادا بھی انتظار میں نہیں کرتا جڑا ممبر تے بیٹھا ہے وہ نروس ہے وہ پریشان ہے تے جڑا زنجیراں وچ کھلوتا ہے سبحان
मिंबर आला दे के ना तो सलाम किया उस दो मेहरबानी क्या बात है भाई उस जमाने के बादशाहों बड़ा एक तकबर निकी निकी गल तू गर्दन लवा छोड़नी बगैर छोटी छोटी बात तू सजाव तुल बनना इबने ज़ियादत ना तो सलाम किया ना तेरी गर्दन चुकी आखिर तू अपने आप नू समझ की रहा है एक तकबराना ले जाए ना किबला जेडे बातों नू करीब होके सुन दियो जिन्हें साके ना आखिर तू अपने आप नू हाँ ये होना जरूरी है भाई वो शोर ना होंदा तो बात बगैर स्पीकर ते गुजारा ही चलो हुण ये कुछ खबर आप असल करे सन आखिर तू समझ की रही है इन्हें पहले तू भी ज्यादा जलाल वाले लेजे मिंबर वाले दी आखे चक पाके एक कड़िया वाला बुजुर्ग तो मेरे ख्याल पढ़ गए सन के इहदा नां किहड़ा है ए कौन अपने बच्चों नू मैं सफर थोड़ा के टोरा आखे सक पाके ते याद खड़ा है सिर्फ आले नबी का वफादार हूं सिर्फ आले सुना बड़ी मेहरबानी आज के दौर आपकी तरफ तबानी बड़े इवें जक जक के याद ना जाकिर साहब हूँ जरा टाइम थोड़ा बच गया है ये नहीं पता होता भाई आज अस खुश होंगे भाई टाइम जितना थोड़ा हो जाकिर अस हाँ तो पुराने नौकर लेकिन फिर दौर के हिसाब न थोड़े टाइम ची जाकिरी के नौकरी मुकम्मल इहदा तरीका होना चाहिए बाबा फरंट तू पिछला ताई मैं ना हूं उदा चाहता पे सिर्फ आले नबी का वफादार सिर्फ आले नबी का वफादार सिर्फ आले नबी का वफादार कुरान दी कसम है मेरे अपने अंदर लहरा पई उठी दिया जो कितना सोना उदा नाम मैं उठ सामने वफादार तेरे तक तो जियो बेटा शुक्र चूंकि मजबूर ते मुख्तार दा एक इस्तेमाल मेरा बेटा है भी लिखने वाला सैल रजा प्रोफेसर सैल रजा उस इस्तेमाल इतना सोना किया है मैं जान बुझ के तजस्सुस से रखा है मैं ना नहीं चाहया मैं क्या पे जिमे फिटिंग ना आवना है उथे सुन ले सो मजबूर था मुख्तार हूँ मजबूर था मुख्तार हूँ मिंबर आला दे हैं तो बाजार हूं भी मजबूर करियां जो है आखिर तेरे अंदर ताकत वो केड़ी बोल रही है तेनू कौन बुलवा रहा है वफादार हूं मुख्तार हूं सैयदादा जरा मिंबर वाले पूछे ना वो ताकत केड़ी है जेड़ी तेरे अंदर बोल रही मुख्तार छटके नाल सिर उचा करके आखे चक पा के पिया ते इतने मुनफरद मजबूत है खैबर खंदक की तरह अगर दाद मिल रही है ये सिर्फ मेरा कमाल नहीं लिखने वाले का कमाल नहीं ये मजमे का भी उतना ही यकीनन हिस्सा होता है कि इंशाल्लाह इन्हां मोतियां दे खरीदार होवन सदा मोमिन काफिया ना ज़हन च निकले वफादार हूं मुख्तार हूं मुझको पहली दुआ मेरे तला से मिली मुझको पहली
जा मैं शहे करबला का आजादार हूँ। वफादार हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह सलामत रहो। चलो बानी आला इनाम भी मिंबर आला वो भी कमाल होती है तो फिर बानी तो इलावा ही सामी ने जो इनाम मिल गया। लो जनाब थोड़े टाइम में अगर हर शय पूरी हो मनी तो फिर क्या इंतजार बाबा। कुरान की कसम इतने बड़े शेर के बाद बिस्मिल्लाह जिंदगी वो भी इतने उतले लेवल दे शेर दे बाद ही अगर मैं शेर होर पढूं मेरा मतलब है शेर पहले को भी ज्यादा बुलंद होवे तो ता पढ़ा बनियाने मजलस हाजरीने मजलस जाकरीने मजलस मातमियाने अजदाराने शबीर हद मुक गई याद है हे तब पैरा तू करदा तई लोहे दे विच कुरबाश ते गल्लां तेरियां छलीदियां नहीं आखिर मार के दई मुख्तार दे छड़ा मार नहीं तेरी बातें हकूमतें मिटा दूंगा मैं अच्छा बाजो कहा था गल हालात तो हटके होवे ना तो मजाक दा निशाना बनता है। मसलन एक बंदा खलोता कड़ियां चे पूरा मास इस गल नु तुसा ज्यादा बारीकी नाल समझ सकते हो चूंकि मेंबर वाले उस स्टेजर हो ते बाकी बारीकियां समझण वाला हर आजादार कुरान दी कसम एक बंदा कड़ियां च खलोता है याद पे मैं तेरी हुकूमत उड़ा रहे सा कि मैं इंज कर रहे सा एदे चमचे हसदे न मुख्तारत है बेशक हसो मैं भी कदी ना आखा जो गाजी दा पापा ना आखिया वफादारों मुख्तारों दो चार बंदे पीछे रहे हो शायद टाइम दी वजह तो थोड़ी स्पीड जरूरत तो ज्यादा तेज हो गई आई हां मैं रुका वफादार हूं मुख्तार हूं आजादार हूं अगर दांत बचावे नहीं तो हद मुक्की पई आई तेरी बातें हुकूमतें मिटा दूंगा मैं तेरी बातें हुकूमतें मिटा दूंगा मैं तेरा यज़ीदी के सर पे मैं तलवार मैं अलमदार का भी अलमदार हूँ। लुटियां गईयां अली दी जो के हिके कलाम में ची इतना बासर तो सा सुने है तो फिर गुंजाइश ही इस हिके कलाम दी बन दी है वो कसीदे वाला खाना पूरा हो गया। अगली गल कुदरती वो भी जनाब मुख्तार नाल मरबूत है मिंबर ते बह के मिंबर वाले खुश होने मुख्तार रोवेया पूरी एक तरतीब बन गई है ना उल्फत पीर तेरी बातिल हुकूमत मिटा दूंगा मैं उदे नाल बिल्कुल समझो रब्त मिला के कि मसीह भी मैं दर्दां दे कुरान दा जेड़ा हिस्सा ही पढ़ा हर इसे इबादत है लेकिन इस नाल रब्त ही बनता पिया है हर शाह मिंबर ते बह के खुश होंगे मुख्तार रोवेया
जिन्हों का मातम वाला हाथ नहीं उठा उस वेले बात रोमन दी मेरा बच्चा मातम नसीब होई उस वेले रोमन दा कोई इंतहा न रही जदा ऐलान होया जो हुरबिल आ गई है मेहरबानी अंकल अल्ताफ जी हुरबिल आ गई। अच्छा लोगों महसूस किया है भाई शिमर दे ऐलान ते बाकी जालमा दे ऐलान ते मुख्तार इतना नहीं रोना तेरी जिंदगी हो गई। वो हैरान होके वेखन लग पे के देखा हुरमिल दे बारे रोमन दी वजह चोखा रोमन दी ओके सारे मुंतजर जो मुख्तार तख दियां पौड़ियां लावणियां शुरू कीतियां मसैब वक्तां दा मोहताज नहीं एक लम्हा हुंदा है इंशाल्लाह उलमा नसीब हो पवे तो फिर खैरात मुकम्मल हो जाती है बारिया ने मजलिस पौड़ियां ला के और मिलते गरबान च हथ पा के मुंह ते चाट मार के मुख्तार जरा पहला लफ्ज आख है आदे जालिम दा बच्चा जैंदा 18 साल दाई ओ ता छां ते टुर गई इंशाल्लाह इत्थों वाली हांज नसीब होवी मैं ना करा जैंदा जींदा आई ते घोड़े भज गए ना मावा ता सबर कर ले ओ जालिम अपनी जबानी दस ते आखिर कीता के जिंदा हाई सारा तो छोटा ओ ना ठंडा पानी पींदी है ना छां ते बैंदी है पूरी मजलस ज़हन च नरावी ए जुमला मैनू यकीन है को जुमले इतने खैरात वाले गुलाम बस होने ए तेरे दिल ते लिखा वैसी मुख्तार दा जुमला मुकदा वदाई फुरमिल जैसा संग दिल आदे है मुख्तार ओ मां अजा जीती वती फिनार की बस बाकी सर इब्राहिम दे जरिए हो इंदे वारी खुद चौथे इमाम दे पैरां जिंदगी होवे इंशाल्लाह बख्त सलामत रहनी चूंकि आजादार भी मूं वड्डा है ते इस वैण नाल एक खसूसी लगाव भी रखदा है हद मुक गई इमाम दे पैरां च और मिलदा सर सट के ते मुख्तार पहला जुमला के मौला पहचाना वे कौन है एक तोड़ते ही लहर होनी चाहिए है जेड़े दौर दे असन जाकिर हैं तकरीर दी लहर तोड़ते ही होनी चाहिए बाबा बाबे जेड़े खलोते हैं शाला मातमी हाथ नसीब होनी कुरान दी कसम है ये जुमला तो नहीं मर साहब इमाम दे जिगर दे उते एक निस्तर चल गई है आदन चाचा वाता के क्या खाई मौला में पुछदा खड़ा के पहचाना वे चुके सार ता होर भी आंदे रहे इदी पहचान कीती वे जो कहंदा सारे इमाम आदन चाचा कदी भिरामा दे कातिल ही भूल गए रो ता सुनी भी फोसी मातम वाले हाथ चाल है आओ भाई ये तो मेरे उस वीर का कातिल है जरा बोल ही नहीं बोल सकता मैं भी सुना करा मौला मैं बात इस सर्दी कुछ कीमत मंगना आया अच्छा एक कौन दिए लालच वाली कीमत एक कौन दिए सजना दी सजना नाल हो जाली कैफियत हो जाली कीमत हाँ इन्हें रमजान समझे करो
चुके पुराने अस्ताने दे लोगो इमाम अदन चाचा हुकम कर उजड़ा कोल केड़ी कीमत मंगनी है मौला कोई जर दिनार नहीं कोई दौलत नहीं सोना चांदी नहीं आज कदी माँ की मिन्नत करो धुप्पा छोड़ के इमाम आके मिन्नत शुरू की थी अम्मा अम्मा मैं चाचे नाल वादा करा मेहरबानी यार इतने करीब तू दर्द महसूस करके जड़े रो रहे हो मैं सैयद होके थोन दुआ करता अम्मा मैं चाचे नाल वादा करा ओ साडा मौसे ने हुरमेल दे सर दी कीमत खड़ा मंगदा है पता नहीं कितने हाथ उठी सन इमामा दे मेरे कोल कीमत मंगी है ते तैनू नेसा खा जो रात दी बस चका मिल गई खैरात इसे मुकान दा मैं कहला इतना सोना मातम सदात मंगनीन ए जे मौके ते वसीले काम आने ने मेले काम आने जना कह लगते कोल जफर शाह जी औखी मनावड़ी होवे ना औखी लंबा वत मेले काम आने इमाम दी मुश्किल कै हल की थी अली दी शर्मा वाली थी बरजाई दा हाथ नप के बैठी आती है बरजाई ओ पहले रत वधा रोंदा है जड़ा दरवाजे ते खलोता है ए चाचा सनेंदा है ते मैं वीर सनेंदा है जना मेरे बाबा दिन हुक्म त करो के मनवावण आ गए हो बरजाई दा हाथ नप के आती है मैं खाली वली मां दी किबला आम और हाथ पकड़ना हाथ छुड़ा ला भैया आज ए हाथ इस हाथ की अजमत जान दी आई छुड़ा नहीं सकी छां दो टर पई अज छां चंद कदम दूर आई जो सर ढलकना शुरू हो गया पता नहीं रो तो सुनी भी पोसन ये चीजा का तल्लुक है तो मातम नाल और मातम सुनी बिरा न करन अस आप कर ले सो मर्द दी वसीयत रंग होर होंदे जितने सैयद बैठे हो इस रमज नु समझाए मस्तूर दी वसीयत रंग होर होंदे फिजा दी दाई मरवन ने अपने घर दे राज आप समझो लगदे तेरी मां कोई वसीयत पे करती है सज्जाद झुकदे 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 इमाम कर लब हलदे पे आदि पई मैं डचन आपत ये मिन दिल में मेरी धपते तबार बड़ा छोड़े मेरा चले आपत ये भी जाकरी दे करेंगे ये भी एक खैरात है बाबा अल्लामाल कमाल हो गई गुलाम बास हद मुक गई अगली सतर तू सजान दे ओ के मैं जायरीन नो मुल्क दे सवारा नो अगली सतर मैं हदिया की थी है हदिये मैं ता चान आपे तो यो मिन्नत लावे मैं दी थोपते कबार बना छोड़े जितु गुजरने जाए कर बल दे उही छोड़ दे वाह लेकिन वास्ता ही इससे बीबी का वास्ता ही बाबू लवाज का वास्ता ही एक हाय जिथू गुजर असा कठे इस बीबी की कबर दी समझो उसे भी जियारत की थी और जड़ी
हाथ पकड़ के लई वेंदी उ दी ज़ियारत भी और जदी वजह तू थोप ते लाश देख के मेरी सैन रोंदी रही सारी दीवारियां सकठे कीतियां किबला हाथ मोकई जंदा मातमा लात ज नहीं उठा मैं सलाम कर सकदा लेकिन एक सतर छोड़न ते दिल नहीं फिकरदा हाथी वे सजाद जे मेहरबानी करे छा मां दी हे हसरत और भी हेई त सही अम्मा हुक्म करो हाथी मेरी थी दा माशकी बढ़िया है बहु आखाजी तू झड़िया है ये भर पावे मेरी कबर उते हाय वफादार हाय अब्बास इज्जत मोहब्बत सदात मोमिनीन